क्या आपके कान हेल्दी है? चलिए पता लगाते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, जैसे ही आपको कोई साउंड सुनाई दे तो स्क्रीन पर डबल टैप कीजिए एंड ऊपर दिए गए चार्ट के साथ कंपेयर कर लेना है। Let's go. एंड ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।